हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज मैं अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड दे रहा हूँ। और ये सॉफ्ट फूड में मैं जो मेडिसिन मिला रहा हूँ, देख लीजिए, बर्ड प्लस है। तो जैसे कि अगले वीडियो में आप लोग देखे थे कि इसमें सेफ़ा डालता हूँ, तो वैसे ही ये मल्टीविटामिन है। ये विटामिन देना ज़रूरी होता है। मैं 2 या 3 दिन हफ्ते में देने की कोशिश करता हूँ। और ये जो सॉफ्ट फूड है, आप लोग देख सकते हैं, इसमें अंडा है बॉइल्ड किया हुआ और गाजर है छिला हुआ। तो ये अच्छे से मिला के इन लोगों को मैं प्रोवाइड करता हूँ, तो इन लोगों का फ़ेदर भी अच्छा रहता है, हेल्थ भी अच्छा रहता है, विटामिन मिलता रहता है, जो विटामिन नेचुरली मिलता नहीं है। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल।